हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो कैसे यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो कैसे कि आपके पास भी Redmi का Note 10T 5G डिवाइस है जी। कैसे अगर आपके पास भी Redmi का Note 10T डिवाइस है, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, स्पीकर की आवाज़ नहीं आ रही, कैसे ठीक करें। तो कैसे यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आया हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। वैसे यहाँ पर आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से लास्ट अपडेट किया था स्पीकर में साउंड है कम हो चुका है या आ नहीं रहा है। हालांकि आपके डिवाइस में अपडेट आना काफ़ी टाइम से बंद हो चुके हैं। किसी भाई का सवाल है कि मोबाइल जितना ओल्ड होता जा रहा है स्पीकर का साउंड है कम हो चुका है, या किसी और रीजन से किसी भाई का सवाल है स्पीकर हमारे मोबाइल पानी में कुछ चुका था, स्पीकर में पानी भर चुका है, हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी चली गई जिसकी वजह से साउंड है कम हो चुका है। कोई भी सवाल हो स्पीकर के रिगार्डिंग, आपका 100% प्रॉब्लम फिक्स होने वाला है। तो सिंपली मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बता रहा हूँ सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग के अंदर। जैसे कैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, बाई चांस अगर आपको लगता है कि आपने अपडेट किया था मोबाइल को तब से स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको करना क्या है, वैसे आपके डिवाइस में अपडेट आना बंद हो चुके हैं, बट आपको लगता है अपडेट आने के बाद ही आपके डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है। आपको पता है रेडमी के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आ जाते थे। तो आपको करना क्या है, हालांकि आपके डिवाइस में नया अपडेट तो नहीं आएगा, बट आपको अबाउट फोन पर क्लिक करना है। जो आपके डिवाइस में अपडेट चला है उसे आपको दोबारा से रीअपडेट कर देना, ठीक है। आपका स्पीकर प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। उसके बाद देना आपको ना नीचे यहाँ पर आपको जाना एक सेटिंग मिलेगी जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्लियर स्पीकर, यहाँ से भी क्लिक कर सकते हो, बट यहाँ का छोड़ देना आप। सबसे पहले आपको जाना है एसेबिलिटी में, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है एंड हेयरिंग पे जाना है आपको तीसरे नंबर पे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो बैलेंस। यहाँ से आप लेफ्ट है कि राइट है ये चेक कर लेना। यहाँ से आप स्पीकर को बंद भी कर सकते हो, दो स्पीकर हैं तो लेफ्ट का चालू कर सकते हो, राइट का कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको चेक करना बीचों बीच में है कि नहीं है। आपको डिफॉल्ट पे लगा देना, आपका स्पीकर प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। अगर नहीं आ रहा है तो बाई चांस किसी भाई का सवाल हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ बीचों बीच में, तो क्या करें, तो आपको एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से इसे आपको करना है बीच में लगा देना है, मतलब एक बार हिला देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, आने लगेगा। देन यहाँ पर आना बैक, आपको गूगल पे जाना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर, ठीक है। इतना सर्च करना है आपको। एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर फर्स्ट में, ठीक है। पहले नंबर पर ही आपको क्लिक करना है। वेबसाइट बिल्कुल फ्री, आपको कोई पैसा चार्ज नहीं देना, बट यहाँ पर ऐड वगैरह आ सकते हैं, बट आपको ऐड पर ध्यान नहीं देना। ये गोटा दिखाई दे रहा है आपको पानी से निकलता हुआ, इसी पे आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, देख सकते हो ऐड आ गए, ठीक है। तो आपको ऐड को हटा देना है, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा। प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा, क्लीन हो जाएगा आपका स्पीकर। एंड आप एक और चीज़ बता दूँ, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ऑन हो जाएगा, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ऑफ हो जाएगा, ठीक है। एंड पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है, तो मैं तो एडिटिंग करते टाइम ही सुन पाऊंगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।